को पता है कि मोर के पास जो पंख होते हैं वो 200 से भी ज़्यादा होते हैं, मतलब 300-500 से भी ज़्यादा होते हैं। और उसकी जो वो चमकीले पंख होते हैं। तो 3 प्रजाति हैं जो एशियाई, 3 प्रजाति एशियाई हैं और 2 अफ्रीकी। भारत में आमतौर पर मोर 15 से 16 साल की होती है, पर कोई मोर 25 से 30 साल भी जी जाती है। मादा मोर 4 से 12